ये आप टियागो देख रहे हो। अब इसके अंदर ना BS6 का फेज 2 वाला इंजन आ चुका है। मैंने आपको दिखाया था भाई CNG के अंदर भी BS6 का फेज 2 वाला इंजन आ गया, उसके अंदर दिखाया था भाई कितनी इंजन नॉइस थी और कितनी वाइब्रेशंस थी। आज की वीडियो में ना इस पेट्रोल वाले की दिखाऊंगा भाई कितनी इसके अंदर में इंजन नॉइस की कमी हुई है और मतलब कितनी वाइब्रेशंस जो है इसके अंदर मिल जाती है। अब पहचानोगे कैसे कि ये BS6 का फेज 2 वाला इंजन है। तो देखो भाई यहाँ पे देखना, ये देखो ये लिखा हुआ BS6 फेज 2 वाला इंजन है ये। तो अभी इसको ने सीधा स्टार्ट करते हैं और इसकी भाई आपको वाइब्रेशंस और इंजन नॉइस सुनाता हूँ कितनी आती है इसके अंदर में। भाई मेरे को तो सेम सा ही से लग रहा है, मतलब CNG से कंपेयर करोगे ना उसके कंपैरिजन में बिल्कुल सेम सा है। अब देखो सीधा इंजन के ऊपर मैं ग्लास रख रहा हूँ ना, तो भाई यहाँ पे तो आपको वाइब्रेशन देखने को ही मिलेगी। अब इंजन नॉइस यार आप खुद नोटिस करो, जब मैं इसके बाद टेस्ट ड्राइव वाले व्हीकल की दिखाऊंगा, मतलब पुराने इंजन वाले की दिखाऊंगा, तब उसके अंदर देखना कि कितनी उसके अंदर में आती है, तो कंपैरिजन बिल्कुल साइड बाय साइड हो पाएगा। अब इसके ऊपर देख लो भाई इंजन नॉइस तो मेरे को लग रहा है कि इसके अंदर में जो है कम हो चुकी है। या इंजन के ऊपर यार किसी भी गाड़ी में रखोगे ना तो वाइब्रेशंस आएंगी, कोई सी भी गाड़ी हो बेसिक से। रोल्स रॉयस में यार उसमें नहीं आती, फिर वो चीज़ भी तो अलग है। बाकी यहाँ पे भी थोड़ी सी है और यहाँ पे देख लो यहाँ पे भी थोड़ी सी है, बट इंजन नॉइस में भाई यहाँ पे फ़र्क आ चुका है। अगर रेव करिए, रेव करने पर कम सी हो जाती है। अगर बंद करके स्टार्ट करिए, इतनी है भाई इसके अंदर में इंजन नॉइस। अब देखो भाई इस गाड़ी के कैबिन के अंदर सुनाता हूँ कि कितनी आती है इसके अंदर में। एक बार गाड़ी को स्टार्ट करते हैं पहले, फिर माइक निकाल के दिखा दूंगा मैं। भाई मुझे यार एक मिनट रुको, मैं सीधा रख ही देता हूँ। इतनी है इसके अंदर में वाइब्रेशंस, सीट पे यार मुझे महसूस हो रही है। और आप आवाज़ सुन लो भाई अंदर, यहाँ पे देख लो भाई। यार ऐसे स्टिल सी हो रही है ना, तब मुझे भाई थोड़ी सी महसूस हो रही है। और इंजन नॉइस भी यार अगर उस गाड़ी में बैठूंगा ना तब ज़्यादा अच्छे से पता चल पाएगा। देखो बाहर से तो मुझे पता लग रहा है कि हाँ भाई फ़र्क आया है इसके अंदर में। दोबारा स्टार्ट करते हैं। ऐसे स्टिल हो रही है ना तब तो भाई वाइब्रेशंस इसके अंदर में आ रही हैं। मैंने माइक निकाल लिया है और अब इसके अंदर में इंजन नॉइस सुना। वाइब्रेशंस तो मैंने आपको दिखाई दी थी। भाई वाइब्रेशंस तो हैं, अब पुरानी से कंपेयर करेंगे तब पता चलेगा। ये तो थी इसके अंदर में अंदर। अब बाहर और सुना देता हूँ आपको। ये देखो इंजन स्टार्ट है, माइक निकाल रखे है। अब इतनी इसके अंदर में इंजन नॉइस आती है और आपको इंजन बिल्कुल साफ साफ हिलता हुआ दिखा रहा है। इंजन नॉइस सुन लो। अभी BS6 का फेज 1 वाला इंजन दिखाता हूँ भाई, उसके अंदर में कितनी आती है। ये देखो भाई अब है ये टियागो BS6 इंजन के साथ, मतलब जो इनका फेज 1 आता था वही। अब इसमें आपको दिखा देता हूँ मैं कहाँ पे लिखा हुआ है। देखो BS6 लिखा हुआ है, ये है फेज 1 इंजन के साथ में। और अब इसके अंदर में इंजन नॉइस और वाइब्रेशन सुनाता हूँ कितनी आती है। एक मिनट रुकिए, अगर हुड खोल दे बंटी यार, बाहर खोल देकर फटाफट। एक हाथ से होगा नहीं ना यार, गलत जगह खड़ो करते तुम ना खोल। ऐसे तो शायद दिक्कत को फर्क से ना पता चल रहा है ना, यहाँ शायद इसका फर्क है। कुछ फर्क नहीं यार अभी देखा था मेरे दिमाग से निकल गया एकदम से। चल कर स्टार्ट कर जा, बैठ जाना फटाफट। सिर में लगी भाई के, सिर में लग गई यार पेड़। कर स्टार्ट। ओ भाई इंजन नॉइस के अंदर बिल्कुल साफ साफ फर्क है। वाइब्रेशंस के अंदर नहीं होगा, बट इंजन नॉइस और रिफाइनमेंट जो है इस BS6 के फेज 2 इंजन में बिल्कुल साफ साफ आपको फ़र्क देखने को मिलेगा। एक बार बंटी दोबारा बंद करके स्टार्ट करिए, दोबारा स्टार्ट कर।
भाई बिल्कुल फ़र्क है इंजन नॉइज़ और रिफाइनमेंट में तो है। अब वाइब्रेशंस का वाइब्रेशंस तो यार सेम ही लग रही है मेरे को। एंड रुक जा रुक जा रुक जा। भाई वाइब्रेशन मेरे को इसके अंदर में कुछ ज़्यादा ही लग रही है। और यहाँ पे तो क्या ही दिखाऊं। और यहाँ बैटरी देख लो भाई, वाइब्रेशंस मेरे को इसी के अंदर थोड़ी ज़्यादा लग रही है, इसके अंदर ज़्यादा है यार। अब अंदर और दिखा देता हूँ, हटिए। फ़र्क है यार बंटी, तुमने लगा फ़र्क इंजन नॉइस में? हाँ है फर्क। अरे है इंजन नॉइस में तो है यार, वाइब्रेशन कुछ ना फर्क है भाई। मैंने तो इंजन पे तो लग रहा है। अपनी ईमानदारी तो बताऊं भाई, वाइब्रेशन तो सेम है यार। मैंने इंजन noise आगे कम देखी होगी। इंजन उस पर वो रखा बाहर है। जाकर पता करूंगा जब स्टार्ट करोगे तो बंद थी जब पता चलेगा। एक गेट बंद कर। पर बाकी जैसे गाड़ी है ना पूरी हिले सी है यानू, जब स्टार्ट हुआ वह हिले ना है पूरी गाड़ी। हाँ तो वो वाइब्रेशन फर्क होगा ना। बंद कर भाई। हाँ सही कह रहा है लौंडा, बिल्कुल सही कह रहा था। जैसे गाड़ी स्टार्ट करते हैं ना तो भाई ये हिलती सी है, वो वाली हिलती नहीं है। अब नई वाली देखो, फिर से दिखाता हूँ। मैंने ना हाथ यहाँ पे रख लिया है तो इस वजह से भाई प्रॉपरली हिलावट भी आपको पता चलेगा। है भाई, हिलती है हिलती है। और वाइब्रेशन देख लो भाई, इंजन नॉइस के अंदर भी फ़र्क है। वाइब्रेशंस का भाई मेरे को बाहर तो लग रहा था कि हाँ फ़र्क है, और शायद अंदर भी है थोड़ा सा फ़र्क। यहाँ पे और रख के दिखा देता हूँ। ये देखो भाई, मैंने माइक निकाल दिया, अब सुनना भाई। कुछ अलग ही तरीके स्टार्ट होती है नए इंजन वाले तो। वाइब्रेशंस तो क्या ही दिखाऊं मैं। अब बाहर और सुना देता हूँ कितनी है। खोली हुई ये पेड़ बच के, वरना काल साबित हो सकता है। बंद कर। हाँ अगर दोबारा बंद कर। अब कर स्टार्ट। फर्क है भाई, इंजन नॉइस में बिल्कुल साफ साफ फर्क है। वाइब्रेशन तो क्या ही दिखाऊं मैं। ये था एक टेस्ट टियागो के बारे में। होप करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आने पर लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर देना। बाय बाय।